अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं शाम बाट और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक जीनियस। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 5 वोल्ट के एम्पलीफायर की पीसीबी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मेरे पास ये स्पीकर ऑडियोनिक के ख़राब हो चुके थे। मैंने सोचा इनको इस तरह ना फेंका जाए, इनके साथ कोई लहदा सा पीसीबी लगा के इनको तैयार कर लिया जाए, क्योंकि मैं आप सब दोस्तों के लिए भी लाई हूँ ये 5 वोल्ट के एम्पलीफायर की पीसीबी। आप ये देख सकते हैं कि ये कितनी छोटी सी है, जो बिल्कुल छोटी सी है। मेरे हाथ पे भी तकरीबन बहुत छोटी नज़र आ रही है। बात कर ले इसके कनेक्शन की। अब आप ये देख सकते हैं कि कितनी छोटी सी है। इस पे एक आईसी लगी हुई है, कुछ रेजिस्टेंस लगे हुए हैं। अब आप ये देख सकते हैं कि इसके ऊपर यहाँ पे आप डीसी के 5 वोल्ट देंगे, या पॉजिटिव नेगेटिव। जी हाँ दोस्तों, ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप डीसी 5 वोल्ट देंगे, या पॉजिटिव लगेगा, यहाँ पे नेगेटिव आपका। ये आपको नज़र आ रहे होंगे 3 तारें। यहाँ पे आपकी ऑक्स केबल लगेगी, यहाँ पे लेफ़्ट, यहाँ पे राइट, और सेंटर में आपकी ग्राउंड लगेगी। चाहे आप जिधर भी लगा दे, ग्राउंड सब की एक ही होती है। अब बात कर ले इसके पीछे से। यहाँ पे आपको टोटल 2 स्पीकर लगेंगे, एक यहाँ पे लगेंगे, एक यहाँ पर लगेगा। इसी तरह स्पीकर का भी है, एक पॉजिटिव यहाँ लगेगा, एक नेगेटिव यहाँ लगेगा, दूसरा स्पीकर का पॉजिटिव यहाँ पे और नेगेटिव यहाँ पे। क्योंकि दोस्तों 5 वोल्ट आपका ये आप अपने चार्जर से देंगे, क्योंकि मेरे पास ये मोबाइल का चार्जर था जो कि ये 2 एम्पेयर का है। आप ये देख सकते हैं, कोई भी मोबाइल का चार्जर हो जाए वो ज़्यादा से ज़्यादा 2 एम्पेयर का होता है, या 3 का भी होता है। लेकिन हर मोबाइल का चार्जर के पॉइंट सेम होते हैं, मतलब कि हर चार्जर मोबाइल का 5 वोल्ट डीसी का होता है। अब आपके पास ये केबल, अब देख सकते हैं कि ये ऑक्स केबल है। आप इसको छील लें। इसके अंदर से टोटल 3 वायर निकलेंगी, एक है येलो, एक है रेड, और सेंटर में एक ये कॉपर की वायर होगी। ये जो कॉपर की वायर होगी दोनों तार में वायर्स में होती हैं। आप ये देख सकते हैं कि ये ग्राउंड हो जाएगी, ये लेफ़्ट हो जाएगी, और येलो वाली राइट हो जाएगी। इसका कोई नहीं है, आप इधर चाहे आप इधर लगा दे ग्राउंड बस आपको ठीक लगनी चाहिए। ये सेंटर में आपके ग्राउंड लगनी चाहिए। लेफ़्ट राइट का कोई नहीं, चाहे आप रेड लगा दें या येलो लगा दें। तो दोस्तों हम इसका कनेक्शन करते हैं पहले स्पीकर के, फिर आपको दिखाते हैं। वेल तो जी दोस्तों, हमने कनेक्शन कर चुके हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पे एक स्पीकर की वायर जो एक इसकी आ रही थी और एक इसकी आ रही थी। चाहे आप जिधर मर्जी लगा दे, इधर लगा दे, इधर लगा दे, कोई इशू नहीं इतना इसका। आपने बस इसका पॉजिटिव और नेगेटिव ध्यान से लगाना है। अब आप ये देख सकते हैं, पॉजिटिव पे हमने पॉजिटिव, नेगेटिव पे हमने नेगेटिव लगाई है। अब आप ये देख सकते हैं दूसरे स्पीकर का भी यूँ ही करनी है। अब आप एक दफ़ा फिर से स्टेप को समझ लें। ये जो आपने ऑक्स लगानी है, ये आप इस तरह देख लें, ये सेंटर में आपकी ग्राउंड लग जानी है। आप लेफ़्ट और राइट जिधर मर्जी लगा दे, इसका कोई नहीं, आपकी ग्राउंड ठीक लगनी चाहिए। अगर आपकी ग्राउंड ठीक नहीं लगेगी तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, जिसकी वजह से ये जो एक आईसी लगी हुई है ये ख़राब हो सकती है। तो पहले हम इसको लगा देते हैं, और लास्ट में हम इसको 5 वोल्ट अप्लाई करेंगे। फिर आया इसको चेक करेंगे कि ये ठीक वर्क कर रही है कि नहीं। और दोस्तों याद रहे, आपने ये काम करते वक्त इस ऑक्स केबल को अपने फ़ोन के साथ अटैच नहीं करना, नहीं तो आपका कोई शॉर्ट सर्किट होने की वजह से आपका फ़ोन भी डैमेज हो सकता है। तो दोस्तों हम इसका कनेक्शन कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। वेल तो जी दोस्तों, हमने इसको कर चुके हैं कनेक्शन। अब आप देख सकते हैं येलो हमने लेफ़्ट में जोड़ी है, सेंटर में ग्राउंड लगी, और ये राइट साइड पे आपकी रेड लगेगी। आपका इतना कोई नहीं, आप चाहे जिधर मर्जी लेफ़्ट राइट लगा दे, बस आपकी ग्राउंड ठीक लगनी चाहिए। अब दोस्तों बात करते हैं 5 वोल्ट की। ये आपका एक चार्जर है, मोबाइल का कोई भी हो, आपने इसका आगे से जैक काट देना है। इसके अंदर से टोटल 4 वायर निकलेंगी। आप देख सकते हैं ब्लैक है, रेड है, वाइट है और ग्रीन है। आपने वाइट और ग्रीन काट देनी है, सिर्फ रेड और ब्लैक यूज़ करनी है, क्योंकि इनमें ही होता है। ये आगे डाटा कनेक्शन की होती है, इसका कोई नहीं। आपने वो ब्लैक और रेड रख लेनी है, जो कि ब्लैक आपकी रेड पे लगेगी पॉजिटिव पे, और ब्लैक आपकी माइनस पे लगेगी नेगेटिव पे। तो दोस्तों हम इसको स्टार्ट कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। कल तो जी दोस्तों कनेक्शन हो चुके हैं। आप ये देख सकते हैं कि हमने सारे कनेक्शन अपनी जगह ठीक किए हैं। आप ये देख सकते हैं हमने इधर आउट पे हमने एक स्पीकर के पॉजिटिव नेगेटिव लगाया, इधर भी वही की है। इधर से आपने थोड़ा सा फोकस करना पड़ेगा। इधर आपने लेफ़्ट राइट कोई भी लगा, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, बस ग्राउंड ठीक लगनी चाहिए। और इस तरह ये आपका भी ठीक लगना चाहिए। इधर पॉजिटिव पे पॉजिटिव और नेगेटिव पे नेगेटिव हमने लगाया। तो ज़रा हम इसको अब ज़रा प्लग इन करते हैं अपने चार्जर को। आप ये देख सकते हैं ऑन हो गया है। आप देख सकते हैं
हल्की फुल्की सी आवाज़ आ रही है। इधर नीचे लगाते हैं तो दोनों चलते हैं, ऊपर लगाते हैं तो एक चलता है, मतलब कि हमने ठीक असेंबल किया है। अब ज़रा हम इसको अपने फ़ोन के साथ जोड़ते हैं। चलते जी दोस्तों, हमने इसको फ़ोन के साथ जोड़ चुके हैं। अब बारी आ जाती है इसको चेक करने की। आप ये देख सकते हैं गलती जी दोस्तों, हम इसको लगा चुके हैं। आप देख सकते हैं कि ऊपर पीसीबी, हम इसको ऑन करते हैं। आप सुन सकते हैं कि इसकी आवाज़ कैसी है। गलती जी दोस्तों, गलती जी दोस्तों, आप ये देख सकते हैं कि कितनी बेहतरीन आवाज़ है इसकी। हम जरा इसको आउट कर देते हैं। गलती दोस्तों, अभी दोबारा देख सकते हैं कि ये ठीक है। अब इसकी लास्ट में प्राइस की बात कर लें तो ये आपको 100 रुपये की बड़ी आसानी से किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप से मिल जाएगी। आप उसको जाकर सिर्फ ये कहें कि हमें 5 वोल्ट के एम्पलीफायर की पीसीबी दे दें तो आपको वो ये दे देगा। वेल तो जी दोस्तों, आज की वीडियो यही तक थी। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।